जा रही हूँ। हिचकी जो कि एक बहुत ही बुरा होता है, जब भी किसी को हिचकी तो हिच करते करते बहुत परेशानी हो जाती है। तो उसके बारे में बात करते हैं कि इसे ठीक कैसे कर सकते हैं। तो अपच से जो हिचकियां आती हैं, मीन्स जो आपने जो ज्यादा खाना खा लिया उससे जो हिचकियां आती हैं, तो 1 गिलास पानी में खाने का सोडा चुटकी भर मिलाकर पीने से ये हिचकियां ठीक हो जाती हैं। अगर किसी व्यक्ति को जोर से हिचकियां आ रही हो, उस समय उसका ध्यान किसी दूसरी जगह पर लगा दिया जाए तो हिचकियां आनी बंद हो जाती हैं। पानी में नींबू का रस और शहद मिलाकर देने से भी हिचकियां बंद हो जाती हैं। हिचकियां आते समय गर्म दूध पीने से भी हिचकियां बंद होती है। हिचकियों में छोटी इलायची चबाकर खाने से भी आराम मिलता है। 4-5 छोटी इलायची कूटकर पानी में उबालें। पानी की मात्रा आधी रह जाने पर हल्का गर्म रहते पीने से भी हिचकियां बंद हो जाती है। दोनों कानों में उंगलियां डालकर कान बंद कर देने से नसों पर दबाव पड़ता है। इससे कई बार फौरन हिचकियां बंद हो जाती है। प्याज को काटकर धो लें और गरम और नमक मिलाकर खाने से भी हिचकियों में आराम मिलता है। मूली के पत्ते चबाने से भी हिचकियां बंद होती हैं। फ्रेंड्स, तो मैंने इतना सारा बताया आपको। इन सभी चीजों से हिचकियां जो है वो तुरंत कंट्रोल में आ जाती है, तुरंत बंद हो जाती है। अगर आपने ये वीडियो देखा है तो आप अपने फ्रेंड्स को भी दिखाएं ताकि उन्हें भी फायदा हो। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।